अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हमारे पास आया वॉल्वो ट्रक 440। ठीक है, इसमें छोटा सा मसला एक आ रहा है। ये टायर है इसका, आप चेक करें। ठीक है, इधर ना जब गाड़ी चलती है ना, फिर इधर आवाज़ आती है टिक टिक की। ठीक है, यहाँ जैसे ब्रेक मारते हैं फिर आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं ज़्यादा। ठीक है, ये देखें, आपको मैं दिखा दूँ, ये निप्पल लगी हुई है इसकी। अभी देखें, बिल्कुल ये खुश्क हुई पड़ी है निप्पल, जिस वजह से ये आवाज़ें आ रही थी। इसको अभी ग्रीस करेंगे इस साइड पे। जैसे ही अभी आप ब्रेक दबाएंगे ना, ये बूस्टर लगा हुआ है। ठीक है, ये अंदर बाहर अंदर बाहर अंदर बाहर ऐसे होता है ना जिस टाइम, उस टाइम से आवाज़ें बहुत ज़्यादा आना शुरू हो जाती हैं। ठीक है, ठीक है, अगर फिर भी आवाज़ें आ रही हैं फिर आपने लेदर चेक कर लेना। इधर से लेदर भी हमने चेक की है। ठीक है, अभी हम लगा देंगे ये पथरी इधर, लेदर भी अभी ठीक है, सही है। अभी दूसरी साइड पे आपको लेके चलते हैं, उसी साइड से भी आपको दिखाते हैं। इसी साइड पे आपने आ जाना। जैसे ये निप्पल लगा हुआ है, ये देखें खुश्क निप्पल है बिल्कुल। ये देखें, आपको मैं नज़दीक से दिखा दूँ, ये निप्पल लगा हुआ है। ठीक है, तो ग्रीस वगैरह कर लेनी है, उसके बाद ये मसला हल हो जाएगा। जब ब्रेक दबाते हैं, ब्रेक दबाने पे आवाज़ आती है तो ये मसला हल हो जाएगा। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।